यदि आपको हमेशा कफ रहता है तो आप हल्का गुनगुना पानी की पिए। ठंडा पानी कफ बनाता है और गर्म पानी को पीने से कफ नीचे निकलना शुरू हो जाता है। अगर आपको कफ है तो दवा के रूप में आप रात को सोने से पहले और सुबह खाली पेट आधे गिलास पानी में 2 चम्मच नींबू और 1 चम्मच शहद मिलाकर पिए। इससे आपको जल्द ही लाभ होगा। कफ की समस्या है तो ध्यान रखें कि आप किसी एक डॉक्टर से ही इलाज कराएं और बार बार डॉक्टर बदलने की गलती न करें। कई बार आपको लगता है कि आप ठीक हो गए, किंतु आप तब पूरी तरह से ठीक नहीं हुए, इसलिए पूरा इलाज लें। यदि आपको हल्का सा भी कफ बन रहा है तो आप स्मोकिंग तुरंत ही छोड़ दें। कफ होने पर स्मोकिंग जहर का काम करती है। जब आप धुआं अंदर लेते हैं तब फेफड़ों पर कफ जमना शुरू होने लगता है। लहसुन कफ के लिए रामबाण इलाज है। लहसुन को भूनकर भी खाइए और साथ ही 3 से 4 लहसुन की छोटी कलियां ले और उनको बारीक काट ले। 1 चम्मच शहद के साथ इनको दिन में 2 बार खा लो। कफ जल्दी कटना शुरू हो जाएगा। कफ में आप गर्म चीजों का सेवन करें। गर्म चीजों से कफ कटने लगता है। कफ के रंगों से समझ आने लगता है कि समस्या के तनी गंभीर है। पीला कफ सबसे खतरनाक बताया जाता है। व्यक्ति को त्रिफला चूर्ण खाते रहना चाहिए।